हाय दोस्तों, मैं डॉक्टर नूरुल। मेरे कोलकाता होम्योपैथिक टिप्स के एडवांस होम्योपैथी में आप सबों का स्वागत है, वेलकम है। दोस्तों, मैं आज खांसी या काफिंग का कुछ इम्पोर्टेंट मेडिसिन आप सबों के सामने लेके आया हूँ। दोस्तों, खांसी या काफिंग का होम्योपैथी में बेशुमार अनगिनत मेडिसिन है। स्पेशल कुछ मेडिसिन्स लेके आया हूँ जो रोज़मर्रा आपके ज़िंदगी में अक्सर ऐसे कैरेक्टर के खांसी ज़्यादा होता है और यही मेडिसिन आपको ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है। तो लीजिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। जो भी हमारे चैनल से नए जुड़े हुए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब और राइट साइड ऊपर वाले बेल आइकन को दबाना ना भूलें। शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें। दोस्तों, खांसी या काफिंग का बहुत ही स्पेशल होम्योपैथी में मेडिसिन्स है और खांसी का या काफिंग का बहुत सारे कैरेक्टर है। मैं ये मेडिसिन बोल रहा हूँ जो आपके खांसी के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। अगर आपको ठंडा लगने से आपका आवाज़ बैठ रहा है और खांसी हो रहा है, इसके लिए नंबर 1 एकोनाइट 30 3 मरतबा करके 2 दिन लेने से ये खांसी आपका आराम हो जाएगा। दोस्तों, नंबर 2, अगर आपको सूखी खांसी हो और सीना में दर्द मालूम हो, पैखाना आपका टाइट हो, ब्रायनिया अल्बा 30 दिन में 3 मरतबा करके अगर 2-3 दिन हम यूज़ करें तो ये बिल्कुल आराम हो जाएगा। दोस्तों, नंबर 3 ड्रोसिरा ऐसे कैरेक्टर के खांसी है। ये स्पेशली बच्चों को रात में ज़्यादातर मालूम होता है। अगर रात में ज़्यादातर खांसी मालूम हो, अगर स्पेशली बच्चों में ऐसा कैरेक्टर के खांसी देखा जाए कि रात में ज़्यादा बढ़ जाता है, सांस लेने में उनको दिक्कत हो रहा है, तो ड्रोसिरा बहुत ही इम्पोर्टेंट मेडिसिन है। 30 पावर का। तो ड्रोसिरा 4-5 दिन बच्चों को दें। ये बिल्कुल ऐसे कैरेक्टर के खांसी जो रात में ज़्यादातर हो बच्चों को और सांस लगता है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है। तो नंबर 4, अगर आपको सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, लगता है दम फूल रहा है और खांसी होते होते आपको वोमिटिंग टेंडेंसी देखा जाता है, बोमी लगता है, वोमिटिंग हो जाएगा, उल्टी हो जाएगा, मगर आपको उल्टी नहीं होता है, आँखों से पानी निकलना शुरू हो जाता है, सांस लेने में अंदर सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो ऐसे में ईपी का 32 मरतबा करके अगर 4 से 6 दिन लें और हल्का गर्म पानी से गार्गिलिंग करें तो ये प्रॉब्लम, ये खांसी, ऐसे कैरेक्टर के खांसी बिल्कुल आपका क्लियर है। तो अब तक के लिए इतना ही। फिर अगले एक नया वीडियो के साथ आप सबों से फिर मिलते हैं। जय हिंद, खुदा हाफिज़।